अरे आंटी जी मेरी मदद करो, मेरे पीछे मेरी मम्मी पड़ी है, मारने के लिए दौड़ रही है भाई, मेरे को बचा लो। अरे मेरे लड़के को देखा है क्या आपने कहीं पे? नहीं। अरे बेटा क्या हुआ? चुपचाप छिपे रहो तुम यहाँ पे। कहाँ चला गया भाई? चलो मैं तेरे को घर लेके चलती हूँ। और ये लड़की को इसकी मम्मी मारने के लिए बोल रही है, इसको बचाओ। जल्दी पैक करके तुम अंदर घुस जाओ, फिर फ़ोन कर देना पुलिस को। पता नहीं मेरा बच्चा कहाँ गया। बेटा बाहर निकलो, लो तुम। ओ भाई बच गया, पुलिस वाले आ गए, बच गए। लाइक सब्सक्राइब करना।